क्या आप जानते हैं कि ब्रह्मांड में एक ऐसा ग्रह है जहां कांच की बारिश होती है, वो भी आड़ी दिशा में? इस ग्रह का नाम है HD 189733b, जो धरती से करीब 64 लाइट ईयर्स दूर है। यहाँ की हवाएं चलती हैं 8700 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से, इतनी तेज कि ये पिघले हुए कांच की धारदार बूंदों को हवा में तीर की तरह उड़ाती हैं। ये ग्रह दिखता है नीला, लेकिन समुद्र की वजह से नहीं, बल्कि इसकी वायुमंडलीय सिलिकेट धूल की वजह से। वैज्ञानिकों के मुताबिक ये ग्रह अपने खूबसूरत लेकिन खतरनाक मौसम के लिए कुख्यात है। सोचिए, अगर इंसान कभी यहाँ कदम रखे तो उसकी पहली और आखिरी यात्रा होगी।